आवाज आ रही ना? शेर है पापा, शेर है, शेर है। आवाज तो आ रही है, कहाँ से आ रही है आवाज? और अंधेरे में ऐसा दिख रहा है। बाहर जाके देखो ना। डंडा कैसे गिर गया नीचे? कोई दिख नहीं रहा है। कुछ निकला होगा जानवर वगैरह शायद। अरे यार डर तो लगता ही है थोड़ा बहुत तो, है ना? ओहो, ये तो सब अभी से टपक रहा है। अभी तो बारिश भी नहीं हुई है, ओस की वजह से कितनी बूंदें सी आ गई इसमें। और ठंड हो रही है कड़ाके वाली। पूरा नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं इस केक के साथ। अंधेरा तो काफी हो रहा है हर तरफ। पंजों के निशान भी है यार। हाँ ये देखो, ये कोई जानवर वगैरह लग रहा है यार रात में।